वो दुगार के कनकसागर के तालाब के पास आए हैं हम ब्लॉग बनाने के लिए। आज देखते हैं, फर्स्ट ब्लॉग रहेगा हमारा। आगे बाकी मित्र तो अभी वीडियो बनाने में व्यस्त है। अभी अभी करेंगे ब्लॉग शूट, शानदार करेंगे यार कनकसागर दुगारी पास में। पहले यहाँ से तो बहुत ज्यादा पानी भर रहा था, ओवरफुल हो गया था हमारा तालाब दुगारी डैम का, इसलिए तो देख लो। अभी तो वीडियो बनाने के लिए मेरी बना वीडियो बस ऐसे किया जा रहा है अभी तो। वीडियो बनाने के लिए हाँ सही आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है।